गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हाउ आर यू बेटा? आई होप यू ऑल आर हैप्पी एंड हेल्दी एट होम एंड डूइंग योर वर्क प्रॉपरली। स्टूडेंट्स, आप सभी ने एक कहावत है वो सुनी होगी। क्या है कहावत? वेयर देयर इज अ विल देयर इज अ वे, मींस जहां चाह वहां राह। जहां जो भी हम चाहते हैं वहां हमें अपने आप मार्ग मिल जाता है। कुछ इसी से रिलेटेड आज जो हम काम करेंगे वो है क्या? चैप्टर 9 फ्रॉम बुक फर्स्ट फ्लाइट। नेम ऑफ द चैप्टर इज मैडम राइड्स द बस, रिटन बाय वल्ली कन्नान। वल्ली कन्नान इज द स्यूडोनिम ऑफ आर एस कृष्णस्वामी। He was born on 12 November 1920 and died on 9 November 2006. He was a Tamil writer, journalist, critic and translator. Let's discuss the characters of this chapter. In this chapter, the main character is Valli Mai. She is an 8 years old girl. She wished to travel in the bus. She always wanted to know about new things. She was also known as Valli in short. Short में इसको वल्ली के नाम से जाना गया चैप्टर में। Next character is the bus conductor. The conductor was a jolly short. Jolly means क्या? Happy. Short means क्या? Kind. Means खुश रहने वाला इंसान है. Of person, he asked Valli to get seated in front in the bus. He addressed Valli as madam. Next character is an unknown old woman. She meets Valli in the bus. Her appearance was disgusting. Disgusting means ghrinit. Achhi nahi dikh rahi thi wo. She thought that it was not proper for a young child to travel alone. Next one is Valli's mother. She is a careless lady. She did not pay any attention towards Valli's activities, and when Valli planned to travel in the bus and she traveled and came back after traveling, her mother did not know a single thing about it. Let's take an introduction of the story. This story is about a little girl. Little girl, who is little girl? Valli. Valli Mai. She is 8 years old and she had a great desire to travel in the bus. She collected all the information about the bus traveling and she get a time, traveled in the bus. After traveling, she came back and she did not even to let her mother know that she had traveled in the bus. Students, let's discuss the chapter line by line. 9. Madam Rides the Bus by Valli Kannan. Before you read, in this sensitive story, sensitive means kya? Coaching people, senses or bhavnatmak, marmik bhi keh sakte hain, ki ye jo sensitive kahani hai, an 8-year-old girl's first bus journey, kiski hai? Ek 8 varshiye ladki ki pehli bus yatra ke baare mein. Into the world outside her village, कि उसके गांव के बाहर के संसार में, is also her induction. Induction means क्या? Entry, प्रवेश, कि उसका प्रवेश है into the mystery of life and death. Mystery means क्या? Secret, रहस्य, कि है उसका प्रवेश है, entry है जो जीवन और मौत का रहस्य है उसके अंदर. She sees the gap between our knowing that there is death and our understanding of it. She sees the gap. Gap means क्या? Difference. कि वह उस अंतर को देखती है जो कि हमारे जानने में किसी मौत के बारे में और उसको समझने में difference है. उस difference को जानने के बारे में उसकी ये कहानी है. There was a girl named Valli Mai, who was called Valli for short. एक लड़की थी जिसका नाम Valli Mai था, परंतु जिसको शॉर्ट में संक्षेप में वल्ली के नाम से पुकारा जाता था. शी वॉज 8 ईयर्स ओल्ड, वह 8 साल की थी.
एंड वेरी क्यूरियस अबाउट थिंग्स. क्यूरियस मीन्स क्या, ईगर, उत्सुक, चीज़ों को जानने के बारे में हमेशा उत्सुक रहती थी. हर फेवरेट पास टाइम वॉज स्टैंडिंग इन द फ्रंट डोरवे ऑफ आर हाउस. पास टाइम मीन्स क्या, हॉबी, उसकी मनपसंद जो हॉबी थी, समय व्यतीत करने का तरीका था वो ये था कि वह अपने घर के सामने खड़ी हो जाती थी, वॉचिंग वट वॉज हैपनिंग इन द स्ट्रीट आउटसाइड, और देखती थी गली में बाहर क्या हो रहा है, क्या चल रहा है. आप देख सकते हैं इस पिक में वल्ली कैसे खड़ी हुई है. यहाँ पर ये वल्ली है एंड शी इज स्टैंडिंग एट द डोरवे ऑफ हर हाउस लुकिंग आउटसाइड वट इज हैपनिंग इन द स्ट्रीट. बाहर देख रही है गली में क्या चल रहा है, क्या हो रहा है, उन सब चीजों को. There were no playmates of her own age on her street. उसकी गली में उसकी उम्र का कोई भी साथी उसके साथ खेलने के लिए नहीं था. And this was about all she had to do. और यही काम बचता था सब जो वह कर सकती थी. But for Wally, standing at the front door was every bit as enjoyable as any of the elaborate games. परंतु वल्ली के लिए दरवाजे पर खड़े होना और बाहर जो भी चल रहा है उसका एंजॉय करना, आनंद उठाना, एज एनी ऑफ द इलेबोरेट गेम्स. इलेबोरेट मीन्स क्या, डिटेल, कि पूरे संपूर्ण गेम्स के बराबर थे. अदर चिल्ड्रन प्लेड, जो कि दूसरे बच्चे खेलते थे. वॉचिंग द स्ट्रीट गेव हर मैनी न्यू अनयूजुअल एक्सपीरियंसेस. गली में देखते रहना उसको बहुत सारे अनयूजुअल मीन्स क्या, असाधारण, बहुत सारे असाधारण एक्सपीरियंस उसको, अनुभव उसको प्राप्त होते हैं. किससे, गली में आने जाने वालों को देख करके, गली में जो घटनाएं हो रही हैं उनको देख करके, गली में जो भी कुछ हो रहा है उसको देख करके उसको असाधारण अनुभव प्राप्त होते हैं. द मोस्ट फैसिनेटिंग थिंग ऑफ ऑल वॉज द बस दैट ट्रेवल्ड बिटवीन हर विलेज एंड द नियरेस्ट टाउन. द मोस्ट फैसिनेटिंग, फैसिनेटिंग मीन्स क्या, अट्रैक्टिंग, आकर्षित करने वाली, सबसे ज़्यादा आकर्षित करने वाली चीज़ उन सब में थी, वो वल्ली के लिए थी बस. कौन सी बस, दैट ट्रेवल्ड बिटवीन हर विलेज एंड द नियरेस्ट टाउन, जो कि यात्रा करती थी उसके गांव और नज़दीक के कस्बे के बीच में. व्हाट वाज मोस्ट फैसिनेटिंग थिंग फॉर वल्ली, द बस विच ट्रेवल्ड बिटवीन हर विलेज टू द नियरेस्ट टाउन. इट पास्ड थ्रू हर स्ट्रीट ईच आवर. यह बस गुजरती थी, जाती थी उसकी गली में से प्रत्येक घंटे. वंस गोइंग टू द टाउन एंड वंस कमिंग बैक. एक बार शहर में जाते हुए, कस्बे में जाते हुए, दोबारा वापस आते हुए. द साइट ऑफ द बस फिल्ड ईच टाइम विद अ न्यू सेट ऑफ पैसेंजर्स. जो बस की साइट थी, बस को दृश्य था, वो हर बार नए यात्रियों से भरा हुआ होता था. वाज ए सोर्स ऑफ अनएंडिंग जॉय फॉर वल्ली. और ये एक स्रोत था कभी न खत्म होने वाले जॉय का, कॉन्टिन्यूस हैप्पीनेस का वल्ली के लिए. क्या अनएंडिंग जॉय था वल्ली के लिए, लुकिंग द बस विच इज फिल्ड विद ए न्यू सेट ऑफ पैसेंजर्स ईच टाइम. डे आफ्टर डे शी वॉच्ड द बस. दिन प्रतिदिन, हर दिन वह बस को देखती थी. वॉच्ड मीन्स क्या, लुक्ड. एंड ग्रेजुअली, ग्रेजुअली मीन्स क्या, स्लोली, धीरे धीरे. ए टाइनी वी क्रेप्ट इन टू हर हेड. क्रेप्ट मीन्स क्या, केम. वैसे होता है क्रीप की सेकेंड फॉर्म है रेंगना, यहाँ पर हम कहेंगे आ गई उसके दिमाग में, तो केम यूज करेंगे. एंड ग्रेजुअली, और धीरे धीरे, ए टाइनी विश, टाइनी मीन्स क्या, स्मॉल, छोटी सी एक इच्छा उसके दिमाग में आई, उसके मन में आ गई. हर हेड एंड ग्रू देयर, और वहाँ पर वो इच्छा बढ़ने लगी. She wanted to ride on that bus. वह उस बस में यात्रा करना चाहती थी. Even if just once, चाहे एक बार के लिए ही उसे मौका मिले. This wish became stronger and stronger. यह wish, यह इच्छा मजबूत मजबूत होती गई, और बढ़ती गई, और बढ़ती गई. Until it was an overwhelming desire. Overwhelming means क्या, भर देने वाली, भावनाओं से भरने वाली desire. जब तक ये नहीं बन गई, desire means क्या, strong wish, मजबूत इच्छा नहीं बन गई, तब तक यह बढ़ती रही. वल्ली वुड शेयर विशफुली एट द पीपल हु गोट ऑन और ऑफ द बस. विशफुली मीन्स क्या है, लॉन्गिंग, लॉन्गिंगली, इच्छापूर्वक. वल्ली है वो घूरती थी, स्टेयर मीन्स क्या, लुक्ड केयरफुली, घूर करके देखती थी
उन लोगों को जो कि बस में चढ़ते थे उतरते थे उनको बड़ी ध्यानपूर्वक बड़ी इच्छा से घूर घूर करके देखती थी। When it stopped at the street corner, जब भी बस रुकती थी गली के कोने पर तब वली उनको देखती थी। Their faces would kindle, kindle means क्या यहाँ पर create, in her longings, कि जो उनके faces हैं वो क्या कर देते हैं set alight, create a light, create a fire in her longings, longings means क्या wishes, इच्छाओं में, वल्ली की इच्छाओं में एक आग सी लगा देती हैं ये फेसिज, ये चेहरे, कौन से चेहरे, जो लोग बस में यात्रा कर कर के वापिस आते हैं वो। लॉन्गिंग्स ड्रीम्स एंड होप्स, उसकी इच्छाएं और बढ़ जाती है, वो सपने और सोचने लगती है, उसकी उम्मीद और बढ़ जाती है। इफ वन ऑफ हर फ्रेंड्स हैपन टू राइड द बस एंड ट्राइड टू डिस्क्राइब द साइट ऑफ द टाउन टू हर, यदि उनकी उसकी दोस्तों में से कोई एक जो स्कूलमेट्स हैं कक्षा में हैं उनमें से कोई एक कभी बस की यात्रा करती है और कोशिश करती है कि वो जो कस्बे में उसने सीन देखे उनको डिस्क्राइब करे, वल्ली वुड बी टू जीलस, वल्ली इन्वियस हो जाते हैं, जीलस मीन्स क्या इन्वियस, ईर्ष्या करती है, चिढ़ जाती है, टू लिसन एंड वुड शाउट, वो बात सुन करके और चीख पड़ती है इन इंग्लिश, प्राउड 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 प्राउड, यहाँ पर वैसे घमंड होता है परंतु उनके लिए एक वर्ड है जिसका मतलब है कि वो इस बात से सहमत नहीं है। नाइदर शी नोर हर फ्रेंड्स रियली अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ द वर्ड, ना ही तो वल्ली समझती है इस वर्ड का मीनिंग, ना ही उसकी दोस्त समझती हैं, बट दे यूज इट ऑफन एज स्लैंग एक्सप्रेशन ऑफ डिसअप्रूवल, डिसअप्रूवल मीन्स क्या है रिफ्यूजल, स्लैंग एक्सप्रेशन मीन्स क्या है इनफॉर्मल वर्ड्स ऑफन यूज विद ए क्लोज ग्रुप, की इनफॉर्मल है अनौपचारिक शब्द हैं जिनको प्राय एक ग्रुप में यूज किया जा सकता है, मीन्स वो अपनी जब भी उन्होंने डिसअप्रूवल जब भी किसी चीज़ की मना करनी होती है रिफ्यूज करना होता तो वो सभी यही शब्द बोलते थे। ओवर मैनी डेज एंड मंथ्स वल्ली लिसनड केयरफुली द कन्वर्सेशंस बिटवीन हर नेबर्स एंड पीपल हु रेगुलरली यूज्ड द बस, कई दिनों तक कई महीनों तक वल्ली बड़े ध्यानपूर्वक सुनती रही जो कन्वर्सेशंस थी जो टॉकिंग थी जो बातचीत थी उसके पड़ोसियों के बीच में और उन लोगों के बीच में जो कि रेगुलर बस की यात्रा करते थे आते जाते रहते थे बस में, उनकी आपस की जो बातचीत थी वो वल्ली बड़ी ध्यानपूर्वक सुनती थी। एंड शी ऑल्सो आस्क्ड ए फ्यू डिस्क्रीट क्वेश्चंस, और वह कुछ डिस्क्रीट क्वेश्चंस मीन्स क्या केयरफुल क्वेश्चंस, बड़ी सावधानी से उनसे क्वेश्चंस पूछती थी, पर्सन पूछ लेती थी कि किन्हीं को शक भी ना हो और बड़े ध्यान से हेयर एंड देयर इधर उधर की बातें करके उनसे क्वेश्चंस पूछती थी। दिस वे शी पिक्ड अप वेरियस स्मॉल डिटेल्स, इस तरीके से उसने बहुत सारी डिटेल्स बहुत सारी जानकारियां हासिल की थी अबाउट द बस जर्नी बस की यात्रा के बारे में। द टाउन वॉज 6 miles फ्रॉम हर विलेज, टाउन उसके विलेज से 6 miles की दूरी पर था। हाउ फार अवे वॉज द टाउन, 6 miles फ्रॉम हर विलेज। द फेयर वॉज 30 paise वन वे एंड वल्ली केम टू नो दैट द फेयर फॉर द वन साइड वॉज 30 paise। वल्ली ने यह भी पता लगा लिया था कि जो फेयर था जो किराया था बस का एक साइड का वो 30 paise था। विच इज ऑलमोस्ट नथिंग एट ऑल, शी हर्ड वन वेल ड्रेस्ड मैन से, उसने सुना कि ये ना के बराबर था एक बहुत ही अच्छे से कपड़े पहने हुए अच्छे सजे धजे इंसान के मुँह से ये बात सुनी, क्या सुना कि 30 paise कुछ ज़्यादा नहीं है। बट टू वल्ली हु स्केर्सली सा दैट मच मनी फ्रॉम वन मंथ टू द नेक्स्ट, स्केर्सली मीन्स क्या हार्डली, मुश्किल से ही, परंतु वल्ली जो कि मुश्किल से ही इतने ज़्यादा पैसे देखती थी एक महीने से दूसरे महीने तक, इट सीम्ड ए फॉर्चून, फॉर्चून मीन्स क्या बिग अमाउंट, एक बड़ी धनराशि उसके लिए महसूस हो रही थी। द ट्रिप टू द टाउन टुक 45 minutes, और जो कस्बे की यात्रा है विलेज से टाउन तक की जो दूरी है 6 miles की उसको पार करने में उसको एक तरफ का टाइम है वो लगता है 45 minutes। ऑन रीचिंग टाउन इफ शी स्टेड इन हर सीट, और यदि वह कस्बे में पहुंच कर के वह अपनी सीट पर ही बैठी रही एंड पेड अनदर 30 paise और दोबारा से 30 paise दे देती है, शी कुड रिटर्न होम ऑन द सेम बस, तो वह वापस उसी बस में अपने घर आ सकती थी। दिस मीन दैट शी कुड टेक द
1 o'clock afternoon bus. इसका मतलब था कि वह ले सकती थी, बैठ सकती थी जो 1 बजे दोपहर जाने वाली बस थी उसमें. Reach the town at 1:45. और इसका मतलब है 45 minutes बस को लगते हैं तो वह 1:45 पर कस्बे में पहुंच जाएगी. And be back home by about 2:45. और वापिस घर आ जाएगी लगभग 2:45 के आसपास. ये कैलकुलेशन वल्ली करती है क्योंकि वो बस की प्लानिंग कर रही है, बस की विजिट की, ट्रेवल की. ऑन एंड ऑन वेंट हर थॉट्स. उसके विचार चलते रहे, उसके माइंड में विचार ऐसे आते रहे. एज शी कैलकुलेटेड एंड रीकैलकुलेटेड. कैलकुलेटेड मीन्स क्या, काउंट. क्या काउंट किया, कितना टाइम लगता है, कितने पैसे लगते हैं, कितने बजे बस चलेगी, कितने बजे पहुंचेगी, कितने बजे वापस आएगी. ये सब कैलकुलेशंस उसने की. रीकैलकुलेटेड, बार बार कैलकुलेशन की. प्लान्ड एंड रीप्लान्ड, योजनाएं बनाई, फिर से योजनाएं बनाई. किस चीज़ की वाली योजना बना रही है, बस में ट्रैवलिंग की. वह चाहती है कि एटलीस्ट एक बार तो बस की ट्रैवल करे. स्टूडेंट्स, इस पैसेज में 3 बातें मेन आई कि बस के बारे में वल्ली ने क्या क्या पता लगाया. हाउ फार अवे वॉज द टाउन, 6 miles अवे फ्रॉम हर विलेज. वट वॉज द फेयर ऑफ वन साइड, इट वॉज 30 paise. हाउ मच टाइम द बस टुक फ्रॉम हर विलेज टू टाउन, इट टुक 45 minutes. पे अटेंशन टुअर्ड्स दिस. कॉम्प्रिहेंशन चेक नंबर 1. वट वॉज वल्लीज फेवरेट पास टाइम. वल्लीज फेवरेट पास टाइम वॉज स्टैंडिंग एट द डोरवे ऑफ हर हाउस एंड लुकिंग द थिंग्स हैपनिंग इन द स्ट्रीट. वट वॉज द सोर्स ऑफ अनएंडिंग जॉय फॉर वल्ली. वट वॉज हर स्ट्रोंगेस्ट डिजायर. वल्ली के लिए अनएंडिंग सोर्स ऑफ जॉय क्या था और उसकी स्ट्रोंगेस्ट डिजायर क्या थी. अनएंडिंग सोर्स ऑफ जॉय फॉर वल्ली वॉज लुकिंग द बस एवरी टाइम फिल्ड विद ए न्यू सेट ऑफ पैसेंजर्स. बस है वो हर बार नए यात्रियों से भर करके आती है. ये वल्ली के लिए अनएंडिंग सोर्स ऑफ जॉय है. और उसकी स्ट्रोंगेस्ट डिजायर क्या है. हर स्ट्रोंगेस्ट डिजायर वॉज टू ट्रेवल इन द बस एटलीस्ट वंस. कि कम से कम एक बार तो बस की यात्रा करे. वट डिड वल्ली फाइंड आउट अबाउट द बस जर्नी. हाउ डिड सी फाइंड आउट दीज डिटेल्स. वल्ली ने क्या क्या पता लगा लिया था बस जर्नी के बारे में और ये डिटेल्स उसने कैसे पता लगाई थी. वल्ली लिसन्स द कन्वर्सेशन बिटवीन द रेगुलर पैसेंजर्स ऑफ द बस एंड हर नेबर्स एंड शी केम टू नो दैट द टाउन वॉज 6 miles अवे फ्रॉम हर विलेज. द फेयर ऑफ वन साइड फॉर द बस वॉज 30 paise एंड द बस took 45 minutes टू रीच द टाउन फ्रॉम हर विलेज. शी फाउंड आउट दीज डिटेल्स आफ्टर लिसनिंग द कन्वर्सेशन ऑफ द रेगुलर पैसेंजर्स एंड हर नेबर्स एंड समटाइम्स आस्किंग डिस्क्रीट क्वेश्चंस ऑल्सो. वट डू यू थिंक वल्ली वॉज प्लानिंग टू डू. आप क्या सोचते हैं वल्ली किस चीज़ की प्लानिंग करती. वल्ली वॉज प्लानिंग टू ट्रेवल इन द बस एटलीस्ट वंस. शी वॉन्टेड टू ट्रेवल. शी हैड ए स्ट्रॉन्ग डिजायर टू ट्रेवल इन द बस and she was planning to travel in the bus at least once. Well, one fine spring day, the afternoon bus was just on the point of leaving the village. ठीक है, एक दिन बहुत ही अच्छा स्प्रिंग का, वसंत ऋतु का दिन था और वल्ली है वो दोपहर में बस अभी छूटने ही वाली थी, जो पॉइंट था, मोड़ था, वहाँ से घूमने ही वाली थी इनटू द मेन हाईवे. मेन हाईवे की तरफ, मुख्य मार्ग की तरफ. मैंने स्मॉल वॉइस वॉज हर्ड शाउटिंग. जब एक छोटी आवाज़ को सुना गया चिल्लाते हुए, स्टॉप द बस, स्टॉप द बस, बस को रोको, बस को रोको. एंड ए टाइनी हैंड वॉज रेज्ड कमांडिंगली. कमांडिंगली मीन्स क्या, ऑर्डरिंग. और एक छोटा हाथ मीन्स एक छोटे बच्चे का हाथ ऊपर उठा हुआ था बस को रोकने के लिए. द बस स्लोड डाउन टू ए क्रॉल. क्रॉल मीन्स क्या, स्पीड. स्लोड मीन्स क्या, स्पीड डाउन. और क्रॉल मीन्स क्या, मूविंग स्लोली. बस है वो धीरे हो गई थी, अब वो बस धीरे धीरे चल रही थी. एंड द कंडक्टर स्टिकिंग हिज हेड आउट ऑफ द बस. और कंडक्टर अपने सर को बाहर निकालता है बस से. स्टिकिंग मीन्स क्या, कीपिंग, बाहर रखते हुए. Said hurry then, कहा तब जल्दी करो. Tell whoever it is to come quickly.
कि जो भी आ रहा है उसको कहो जल्दी से आए। इट्स मी, शाउटेड वल्ली। और वल्ली ने चीख करके कहा कि मैं ही आ रही हूँ। आई एम द वन हु हैज टू गेट ऑन, और मैं ही हूँ जिसको बस में बैठना है। बाय नाउ द बस हैड कम टू ए स्टॉप, और इस समय तक बस रुक गई थी। एंड द कंडक्टर सेड, और कंडक्टर ने कहा, ओ रियली यू डोंट से सो, अरे वास्तव में तुम्हें ऐसा नहीं कहना चाहिए। यस आई सिंपली हैव टू गो टू टाउन, हाँ मुझे ही टाउन में जाना है, सेड वल्ली, वल्ली ने कहा। स्टिल स्टैंडिंग आउटसाइड द बस, बस के पास पहुंच गई, अभी बस से बाहर खड़ी होकर ही बातें कर रही है। एंड हियर इज माई मनी, शो सी शोड हिम सम कॉइंस, अपने हाथ में कुछ सिक्के लेकर के आई है, वो कंडक्टर को दिखाती है कि मेरे पास पैसे भी हैं, मुझे ही यात्रा करनी है। नेवर माइंड सी सेड, कि आप ज़्यादा मत सोचिए, उसने कहा। बीच में लाइन छूट गई। ओके ओके बट फर्स्ट यू मस्ट गेट ऑन द बस, ठीक है परंतु पहले तुम्हें बस में आ जाइए, बस में चढ़ जाइए, सेड द कंडक्टर, कंडक्टर ने कहा। एंड शी स्ट्रेस्ड आउट, ही स्ट्रेस्ड आउट ए हैंड टू हर हेल्प हर, और उसने आगे हाथ बढ़ाया, स्ट्रेस मीन क्या स्प्रेड, अपना हाथ आगे फैलाया, आगे क्या वल्ली को सहारा देने के लिए। नेवर माइंड, आप तकलीफ मत उठाइए, ज़्यादा मत सोचिए, सी सेड, उसने कहा। आई कैन गेट ऑन बाई माई सेल्फ, मैं अपने आप बस में चढ़ सकती हूँ, यू डोंट हैव टू हेल्प मी, तुम्हें मेरी मदद की ज़रूरत नहीं है। द कंडक्टर वॉज ए जोली सॉर्ट फॉन्ड ऑफ जोकिंग, और कंडक्टर था एक हैप्पी काइंड ऑफ पर्सन था, खुश रहने वाला इंसान था, और वह मजाक का शौकीन था। ओ प्लीज डोंट बी एंग्री विद मी माई फाइन मैडम, अरे कृपा करके मेरे साथ गुस्सा मत होइए, मेरी अच्छी मैडम, ही सेड, उसने कहा। किसको मैडम कह रहा है, वल्ली को, कौन, कंडक्टर। हेयर हैव ए सीट राइट अप देयर इन फ्रंट, कि यहाँ पर एक सीट खाली है बिल्कुल सामने। एवरीडे मूव असाइड प्लीज मेक वे फॉर मैडम, हर कोई साइड में हो जाए, कृपा करके मैडम को रास्ता दीजिए। इट वॉज द स्लैक टाइम ऑफ द डे, कि यह दिन का खाली वक्त था। स्लैक टाइम मीन्स क्या, ए टाइम वेन देर इज नॉट मच वर्क, जब अधिक काम नहीं होता है, खाली समय है, मीन्स ज़्यादा यात्री बस में नहीं है, ये कहना चाह रहा है राइटर यहाँ पर। एंड देर वर ओनली 6 or 7 पैसेंजर्स ऑन द बस, और इस समय बस में 6 या 7 यात्री ही थे। दे वर लुकिंग एट वल्ली, वो सभी वल्ली को देख रहे थे, एंड लाफिंग विद द कंडक्टर, और कंडक्टर के साथ हंसने लगी, क्योंकि कंडक्टर का वे ऑफ टॉकिंग था, वो मजाकिया था, इसलिए। वल्ली वॉज ओवरकम विद शाइनेस, वल्ली शर्मा गई। अवॉइडिंग एवरीवन्स आईज शी वॉक्ड क्विकली टू एन एम्प्टी सीट एंड सेट डाउन, हर किसी की नज़रों से बचती हुई वह आगे बढ़ी जल्दी से और एक खाली सीट के ऊपर बैठ गई। मे वी स्टार्ट नाउ मैडम, क्या अब हम चल सकते हैं मैडम, द कंडक्टर आस्क्ड स्माइलिंग, कंडक्टर ने मुस्कुराते हुए पूछा। देन ही ब्लू हिज व्हिसल ट्वाइस, फिर उसने 2 बार अपनी सीटी बजाई। एंड द बस मूव्ड फॉरवर्ड विद ए रॉयर, और एक दहाड़ के साथ, ऊंची आवाज के साथ बस है वो आगे चल पड़ी। इट वॉज ए न्यू बस, इट्स आउटसाइड पेंटेड ए ग्लीमिंग वाइट विद सम ग्रीन स्ट्रिप्स अलोंग द साइड्स, बस बिल्कुल नई थी, इसके बाहर की तरफ पेंट किया गया था, ग्लीमिंग मीन्स क्या शाइनिंग, चमकता हुआ, चमकते हुए सफेद रंग का, विद सम ग्रीन स्ट्रिप्स, स्ट्रिप्स मीन्स क्या पैरेलल लाइंस, एकदम सीधी पैरेलल लाइंस ग्रीन कलर की उसके ऊपर लगाई गई थी, अलोंग द साइड्स, साइडों में। इनसाइड द ओवरहेड बार शोन लाइक सिल्वर, ओवरहेड मीन्स क्या अबो द हेड, और अंदर बस के अंदर जो सर के ऊपर बार्स थे, सलाखें थी, वो भी चमक रही थी चांदी की तरह से। डायरेक्टली इन फ्रंट ऑफ वल्ली, बिल्कुल वल्ली के सामने सीधे स्ट्रेट अबो द विंडशील्ड, विंडशील्ड मीन्स क्या विंड स्क्रीन, जो हवा के लिए झांकियाँ थी वो। देर वॉज ए ब्यूटीफुल क्लॉक, जो ड्राइवर के सामने शीशा लगा हुआ था उसके सामने बिल्कुल क्या था, एक क्लॉक लगी हुई थी सुंदर सी। द सीट सीट्स वर सॉफ्ट एंड लग्जीरियस, और जो सीट्स थी बस की वो बहुत ही सॉफ्ट थी, बहुत ही लग्जीरियस थी, कंफर्टेबल थी। लग्जीरियस मीन्स क्या कंफर्टेबल, विलासितापूर्ण, आरामदायक, बड़ी अच्छी सीटें थी। वल्ली डिवोर्ड एवरीथिंग विद हर आइज, डिवोर्ड मीन्स क्या लुक्ड अटेंटिवली, वल्ली ने हर चीज को बड़ी ध्यानपूर्वक देखा। बट व्हेन शी स्टार्टेड टू लुक आउटसाइड, परंतु जब उसने बाहर देखना शुरू किया,
शी फाउंड हर व्यू कट ऑफ बाय ए कनवास ब्लाइंड. कनवास ब्लाइंड मीन्स क्या है, रफ और थिक क्लॉथ कर्टेन, कि जो कनवास ब्लाइंड था, मोटे कपड़े का लगा हुआ कर्टेन था, उसने वल्ली के रास्ते को रोका. मीन्स वल्ली बाहर नहीं देख पाई थी. दैट कवर द लोअर पार्ट ऑफ हर विंडो, जो कि उसकी खिड़की के नीचे वाले हिस्से के ऊपर लगा हुआ था. सो सी स्टूड अप ऑन द सीट एंड पियर्ड ओवर द ब्लाइंड. इसलिए वह बस की सीट के ऊपर खड़ी हुई, अपनी सीट पर खड़ी हो गई और पियर्ड मीन्स क्या पीप, झांक करके बाहर देखने लगी ओवर द ब्लाइंड, जो खिड़की थी ऊपर का जो हिस्सा था उसके ऊपर से. द बस वॉज नाउ गोइंग अलोंग द बैंक ऑफ ए कैनाल. अब बस एक नहर के किनारे किनारे जा रही थी. द रोड वॉज वेरी नैरो. नैरो मीन्स क्या थिन, पतला सा था, तंग सा रास्ता था. सड़क थी वो बहुत ही तंग थी. ऑन वन साइड देर वॉज द कैनाल एंड बियॉन्ड इट, एक तरफ नहर थी और उसके पार पाम ट्रीज, ताड़ के वृक्ष थे, ग्रास लैंड, घास के मैदान थे, डिस्टेंट माउंटेन्स, कुछ दूरी पर पर्वत दिखाई दे रहे थे, एंड द ब्लू ब्लू स्काई, और नीला नीला आसमान वल्ली को दिख रहा था. ऑन द अदर साइड वॉज ए डीप डिच. डिच मीन्स क्या पिट, गड्ढा. दूसरी तरफ खाई थी, गड्ढा था एक गहरा. देन एकर्स एंड एकर्स ऑफ ग्रीन फील्ड्स, और फिर एकड़ एकड़ों तक हरे हरे खेत थे. ग्रीन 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 एज फार एज द आई कुड सी, हरियाली ही हरियाली थी जितनी दूर तक आंखें देख सकती थी. ओ इट वॉज ऑल्सो वंडरफुल, अरे ये सब तो बहुत ही अद्भुत है, वंडरफुल है. सडनली सी वॉज स्टार्टल्ड. स्टार्टल्ड मीन्स क्या सरप्राइज. बाय ए वॉइस, अचानक वह आश्चर्यचकित रह गई एक आवाज़ से. लिसन चाइल्ड, बच्ची सुनो, सेड द वॉइस, उस आवाज़ ने कहा, यू शुड नॉट स्टैंड लाइक दैट, तुम्हें इस तरह नहीं खड़ा होना चाहिए. सिट डाउन, नीचे बैठ जाइए. सीटिंग डाउन सी लुक्ड टू सी हु हैड स्पोकन, नीचे बैठते हुए उसने देखा कि ये किसने बोला, क्या बोला था, कि लड़की बैठ जाओ, खड़े होना ठीक नहीं है. इट वॉज एन एल्डरली मैन हु हैड ऑनेस्टली बीन कंसर्न फॉर हर, यह एक बुजुर्ग व्यक्ति था जो कि बड़ी ईमानदारी से उसके प्रति चिंतित था. किसके प्रति, वल्ली के प्रति. बट सी वॉज एनॉयड बाय हर हिज अटेंशन, परंतु वल्ली गुस्सा हो गई. एनॉयड मीन्स क्या एंगर्ड, गुस्सा आ गया वल्ली को उसकी अटेंशन की वजह से. किसकी अटेंशन थी, एल्डरली मैन की. देयर्स नोबडी हेयर हु इज ए चाइल्ड, यहाँ पर कोई भी नहीं है जो कि कोई बच्चा हो. शी सेड हॉटिली, हॉटिली मीन्स क्या प्राउडली, गर्व से उसने कहा, आई हैव पेड माई 30 पैसे लाइक एवरीवन एल्स, मैंने भी हर किसी की तरह 30 पैसे किराए के चुकाए हैं. द कंडक्टर चेम्ड इन, चेम्ड इन मीन्स क्या शांतिपूर्वक उससे बोला. कंडक्टर बड़े शांतिपूर्वक उससे बोला, स्पोक स्लो स्वीटली, बड़े प्यार से उसको बोला, ओ सर बट दिस इज ए वेरी ग्रोन अप मैडम, अरे श्रीमान जी परंतु ये तो बहुत बड़ी हो गई मैडम है. डू यू थिंक ए मियर गर्ल कुड पे हर ओन फेयर, क्या आप सोचते हैं कि केवल एक लड़की, मियर मीन्स क्या ओनली, केवल एक लड़की अपना किराया अदा कर सकती है, एंड ट्रेवल टू द सिटी ऑल अलोन, और बिल्कुल अकेली शहर जा सकती है. वल्ली सॉट एन एंग्री गैलेंस एट द कंडक्टर. गैलेंस मीन्स क्या लुक. अब वल्ली ने गुस्से में कंडक्टर की तरफ देखा एंड सैड और कहा, आई एम नॉट ए मैडम, मैं कोई मैडम नहीं हूँ, प्लीज रिमेंबर दैट, कृपया करके इस बात को याद रखिए. एंड यू हैव नॉट येट गिवन मी माई टिकट, और अब तक आपने मुझे मेरी टिकट नहीं दी है. आई विल रिमेंबर, मैं आपको याद दिला, मैं याद रखूंगा. द कंडक्टर सैड, कंडक्टर ने कहा, मिमिकिंग, मिमिकिंग मीन्स क्या कॉपिंग, नकल उतारते हुए, हर टोन उसकी आवाज़ की नकल उतारते हुए कंडक्टर ने कहा कि मैं याद रखूंगा. Everyone laughed, हर कोई हंसने लगा. And gradually वल्ली टू joined in the laughter, और धीरे धीरे वल्ली भी सबके साथ हंसने लगी. The conductor punched a ticket and handed it to her. Punch means क्या made hole. कंडक्टर ने टिकट में छेद किए और वो वल्ली को दे दी. Just sit back and make yourself comfortable. अब बिल्कुल पीछे बैठ जाओ और आराम से बैठो. Why should you stand when you have paid for a seat? तुम क्यों खड़ी हो रही हो जब तुमने पैसे दिए हैं एक सीट के लिए. बिकॉज आई वॉन्ट टू, क्योंकि मैं चाहती हूँ ऐसा.
She answered, उसने उत्तर दिया, standing up again, दोबारा से खड़े होते हुए. But if you stand on the seat, परंतु यदि तुम सीट के ऊपर खड़ी होती हो, you may fall and hurt yourself, तुम गिर सकती हो, तुम्हें चोट लग सकती है. When the bus makes a sharp turn or hits a bump, bump means के obstacle, कोई बाधा, हाँ strike, जब बस है वो स्ट्राइक करेगी किसी बाधा से, किसी चीज से टकरा जाएगी तब, या बस एक तीखा मोड़ लेगी तो तुम गिर सकती हो. दैट्स वाई वी वॉन्ट यू टू सिट डाउन चाइल्ड, इसलिए बच्ची हम चाहते हैं कि तुम बैठ जाओ. आई एम नॉट ए चाइल्ड, आई टेल यू, मैं कोई बच्ची नहीं हूँ, मैंने आपको बता दिया है. सी सेड इरिटेबली, इरिटेबली मीन्स क्या, विथ इरिटेशन, चिड़चिड़ाहट से उसने कहा कि मैं कोई बच्ची नहीं हूँ. I am 8 years old. मैं 8 साल की हूँ. Of course, how stupid of me. 8 years my. एक कंडक्टर बोल रहा है कि वास्तव में कितना मूर्ख हूँ मैं भी. तुम 8 years की हो. My के बाद साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन लगाया. The bus stopped. Some new passengers got on. बस रुकी, कुछ नए यात्री बस में आ गए. And the conductor got busy for a time. और कुछ समय के लिए कंडक्टर व्यस्त हो गया. Afraid of losing her seat, अब वल्ली ने देखा कि ज़्यादा सवारियाँ आ गई हैं, पैसेंजर्स आ गए हैं, तो उसे लगा कि सीट खो जाएगी, सीट छिन जाएगी. वल्ली फाइनली सेट डाउन, वल्ली आराम से बैठ गई सीट पर. An elderly woman came and sat beside her. एक बुजुर्ग औरत आई और वल्ली के साथ में बैठ गई. Are you all alone, dear? प्रिया, क्या तुम अकेली हो? She asked वल्ली as the bus started again. जब बस चलने लगी तो उस औरत ने वल्ली से पूछा. वल्ली फाउंड द वुमेन एब्सोल्युटली रिपल्सिव. रिपल्सिव मीन्स क्या है, हेटफुल, कॉजिंग स्ट्रॉन्ग डिसलाइक. एब्सोल्युटली मीन्स क्या, कंप्लीटली, पूरी तरह से. वल्ली ने उस औरत को पाया पूरी तरह से घृणित, मीन्स वो औरत वल्ली को पसंद नहीं आई. क्यों नहीं आई? सच बिग होल्स शी हैड इन हर ईयर लोब्स. ईयर लोब्स मीन्स क्या, लोअर पार्ट ऑफ द ईयर, ये जो हिस्सा है कान का, ये जो उसके ईयर लोब्स थे वहाँ पर बड़े बड़े छेद थे. एंड सच अगली ईयर रिंग्स इन दैम, और बहुत ही अगली, क्रूप से, गंदे से, डर्टी सी ईयर रिंग्स उनमें पहने हुए थे. एंड शी कुड स्मेल द बिटल नट द वुमेन वॉज च्यूइंग. और बिटल नट मीन्स क्या, सुपारी, लीफ. और वह जो बिटल नट चबा रही थी, जो सुपारी चबा रही थी, द वुमेन वॉज च्यूइंग, जो वह औरत चबा रही थी. And she see the beetle juice, और जो जूस उसके होठों पर आ रहा था, that was threatening to spill over her lips at any time, जो कि लग रहा था डरावना कि किसी टाइम भी उसके होठों पर फैल सकता है, बाहर गिर सकता है. Any moment, किसी भी क्षण वो जो लेडी चबा रही है सुपारी को, उसका जूस जो उसके होठों पर आया, कभी भी बाहर गिर सकता है. वली ऐसे घृणा करती है. हु कुड बी सोशेबल विद सच ए पर्सन. सोशेबल मीन्स क्या, एमिएबल, मिलनसार. कौन इतना मिलनसार हो सकता है ऐसे व्यक्ति से. यस आई एम ट्रेवलिंग अलोन शी आंसर्ड कर्टली. कर्टली मीन्स क्या, शोइंग डिसप्लेजर, रुखेपन से, ड्रिबली. वल्ली ने रुखेपन से कहा कि हाँ मैं अकेली यात्रा कर रही हूँ. एंड आई हैव गोट ए टिकट टू, और मैंने एक टिकट भी ली है. यस शी इज On her way to town, said the conductor. अब कंडक्टर फिर से आ गया है, बोलता है कि हाँ वह अकेली शहर जा रही है. With a 30 पैसे टिकट, उसने 30 पैसे की टिकट भी ली है. Oh, why don't you mind your own business? अरे तुम अपने काम पर ध्यान क्यों नहीं लगाते हो, said वल्ली. वल्ली ने कहा, किसको कहा, कंडक्टर को. But she laughed all the same. And the conductor laughed too. और फिर वह ऐसा कहकर के हंसने लगी पहले की तरह, और कंडक्टर भी हंसा. But the old woman went on with her driver. परंतु जो बूढ़ी औरत है वो अपने ड्राइवर में इसके सिली नॉनसेंस, मूर्खतापूर्ण बातें बोलती रही. Is it proper for such a young person to travel alone? क्या यह उचित है इतने छोटे व्यक्ति के लिए, इतने छोटे बच्चे के लिए अकेले यात्रा करना? Do you know exactly Where you are going in town? क्या तुम सही रूप में जानती हो कि तुम टाउन में कहाँ जा रही हो? What's the street? कौन सी गली है? What's the house number? मकान नंबर क्या है? You don't, sorry, you needn't bother about me.
तुम्हें मेरे बारे में परेशान होने की जरूरत नहीं है। वल्ली ने कहा, किसको? उस औरत को। आई कैन टेक केयर ऑफ माई सेल्फ, मैं अपना ध्यान रख सकती हूँ। वल्ली सेड टर्निंग हर फेस टुवार्ड्स द विंडो, वल्ली ने अपना चेहरा खिड़की की तरफ करते हुए कहा, एंड स्टेयरिंग आउट, और बाहर घूर करके देखने लगी। ओरल कॉम्प्रिहेंशन पार्ट नंबर टू। व्हाई डज द कंडक्टर कॉल वल्ली मैडम? द कंडक्टर कॉल्स वल्ली मैडम बिकॉज वल्ली वॉज शोइंग एटीट्यूड, वल्ली वॉज शोइंग दैट सी इज नोट ए चाइल्ड, सी इज ए ग्रोन अप चाइल्ड। वेन द कंडक्टर स्प्रेड हिज हैंड टू हेल्प वल्ली टू गेट इन द बस, वल्ली रिफ्यूज टू इट, एंड एवरी टाइम शी इज सेइंग देर इज नो चाइल्ड इन द बस एंड शी हैड पेड 30 पैसे, दैट्स व्हाई कंडक्टर कॉल्स हर द मैडम। व्हाई डज वल्ली स्टैंड अप ऑन द सीट? व्हाट डज सी सी नाउ? वल्ली सीट के ऊपर क्यों खड़ी थी? द कनवास कर्टेन वॉज स्टॉपिंग हर टू लुक आउटसाइड द बस, सी स्टैंड अप ऑन द सीट, एंड आफ्टर स्टैंडिंग ऑन द सीट सी कैन सी द बस आज ट्रेवलिंग थ्रू ए कैनाल, एंड देर वर ग्रीन फील्ड्स, माउंटेन्स, ट्रीज, ग्रास लैंड्स एट्सट्रा, एंड ऑन द अदर साइड ऑफ द बस देर वॉज ए डीप डिच। दिस सीन वॉज सीन बाय वल्ली। वट डज वल्ली टेल द एल्डरली मैन हु ही कॉल्स हर ए चाइल्ड? वल्ली टेल्स द एल्डरली मैन वेन ही कॉल्स हर ए चाइल्ड दैट शी इज नॉट ए चाइल्ड, देर इज नो वन हु कैन बी कॉल्ड ए चाइल्ड बिकॉज सी हैड पेड 30 पैसे लाइक एवरी वन एंड शी हैड गोट ए टिकट। Why didn't Wally want to make friends with the elderly woman? The elderly woman's appearance was ugly. The elderly woman has no good looks, and the most repulsive thing about her was the Betelgeuse which was spreading over her lips and her earlobes which were ugly. That's why Wally did not want to make friends with her. Students, now we have discussed part 1 and 2 of this chapter. I hope it is clear to you. We will discuss part 3 and 4 in next video. Thank you.